हेलो फ्रेंड, वेलकम बैक टू माय चैनल राधा योगेश महावर में आपका स्वागत है। तो आज हम बनाने वाले हैं मसाला चाय। तो देखते जाइए हम कैसे बनाते हैं और उससे पहले हम बनाएंगे चाय का मसाला। तो कैसे बनाते हैं देखते जाइए। तो देखिए ये हमने कढ़ाई रख ली है और ये गरम नहीं है, अभी हमने गैस को चालू नहीं किया है। तो सबसे पहले डालेंगे हम 2 टेबल स्पून हरी इलायची। तो हरी इलायची 2 टेबल स्पून, 1 जायफल का टुकड़ा, इसे क्रश करके डालना है। क्रश कर लिया है इसको हमने। 5 से 6 बड़ी इलायची, छिलकों को हटाकर बीज डालने हैं। तो हम इनके बीज निकाल लेते हैं। तो हमने उसके बीज निकाल लिए हैं बड़ी इलायची के। 10 ग्राम के बराबर डालनी है हमें दालचीनी। 10 ग्राम के बराबर ही डालनी है इसमें सौंफ। 10 ग्राम के बराबर डालनी है इसमें मुलैठी। ये मुलैठी इस तरीके से होती है, इसको तोड़ के जब डालना है इसमें। ये लकड़ी होती है, ये गले के लिए बहुत ही फायदेमंद होती है, जो किराने की दुकान पर अच्छे से मिल जाती है। 5 ग्राम के बराबर डालनी है हमें लौंग, वरना ये 1 टेबल स्पून है। 5 ग्राम के बराबर चाहिए हमें काली मिर्च। 1 चम्मच चाहिए हमें तुलसी के बीज। मेरे पास थोड़े से ही हैं इसलिए मैं थोड़े से डाल रही हूँ। आपके पास ज्यादा हो तो कम से कम 1 चम्मच होने चाहिए, 1 चम्मच डालिएगा। और तुलसी के बीज कम थे इसलिए मैं इसमें तुलसी के पत्ते डाल रही हूँ, फ्रेश तुलसी के पत्ते हैं। और एक हमें चाहिए गुलाब का फूल, जिसकी हमने पत्तियां तोड़ ली हैं। तो अब इनको हम सारे मसालों को लो मीडियम आंच पर सेकेंगे और हल्की खुशबू आने लग जाए तब तक हम इन्हें सेकेंगे। तो इसको हल्की आंच पे सेकना है दोस्तों, हल्की खुशबू आने तक। बिल्कुल मीडियम आंच पर पकाना है इसको दोस्तों, बिल्कुल मीडियम आंच पर इसको चला के हमें सेकना है। तेज आंच पर सेकोगे तो ये जल जाएंगे। और तो हमारे मसालों में से अच्छे से खुशबू आने लगी है दोस्तों, और ये अच्छे से भुन गए हैं। देखिए इसके तुलसी के पत्ते भी अच्छे से भुन गए हैं, तो एकदम कुरकुरे हो गए हैं। अब इस मसाले को हम ठंडा करके मिक्सी जार में डालेंगे। और एक चीज और डालेंगे अभी इसमें। तो देखो दोस्तों हमारा मसाला ठंडा हो गया है। अब इसमें डालेंगे 2 बड़े चम्मच सौंठ का पाउडर। ये अदरक का पाउडर है, जो सूख जाती है जब उसकी सौंठ बन जाती है, उसका पाउडर है ये ग्राम से देखो तो 10 ग्राम के बराबर है। इसे भी डालकर हम मिक्सी जार में और इसे अब ग्राइंड करते हैं हम। तो देखिए फ्रेंड, हमने सारा मिश्रण मिक्सी जार में डाल लिया है और ये अदरक का पाउडर, सौंठ का पाउडर भी डाल लिया है। तो अब हम इसे ग्राइंड करते हैं। तो देखिए दोस्तों हमने ये ग्राइंड कर लिया है और ये बिल्कुल फाइन पिसा है। अब बनाएंगे इसकी चाय। तो देखते जाइए कैसे बनाते हैं। तो अब हम चाय बनाएंगे और इसके लिए हमने एक चायदान रख लिया है गैस पे। तो हम बनाएंगे 2 कप चाय, उसके लिए डालेंगे 1 कप पानी और इसे बॉयल होने देते हैं। हमारा पानी अच्छे से बॉयल हो गया है। अब डालेंगे इसमें 1 टेबल स्पून चाय की पत्ती और इसे अच्छे से खौलने देंगे। और साथ ही साथ डालेंगे इसमें 2 चम्मच चीनी। और इसे अच्छे से बॉयल करेंगे। 5 मिनट हो गई हैं दोस्तों। अब डालेंगे हम इसमें 1 कप दूध और इसे अच्छे से उबलने देते हैं 5 मिनट के लिए। और चाय में हमारे उबाल आ गया है तो इसे थोड़ी देर और उबलने देते हैं। तो हमारी चाय अच्छे से खौल गई है दोस्तों, अच्छे से उबाल आ गया है इसमें। इसका रिजल्ट ये है कि इसमें मलाई पड़ गई है। जब मलाई इसमें पड़ जाती है तो समझ लो हमारी चाय अच्छे से उबल गई है। अब डालेंगे हम इसमें 1/4 चम्मच चाय का मसाला
हमें 1/4 चम्मच ही मसाला डालना है दोस्तों। दो कप चाय में अगर हम 4 से 5 लोगों के लिए बनाते हैं तो हमें आधा चम्मच डालना है, और अगर उससे ज़्यादा के लिए बनाते हैं तो फिर हमें 1 चम्मच ही डालना है। तो अब हम डालते हैं मसाला। और इसे अच्छे से उबलने देते हैं। मसाला डालने के बाद भी हमारा चाय अच्छे से उबल गई है, तो अब इसे हम छानते हैं। हमारी चाय बनकर एकदम परफेक्ट है, रेडी है। तो अब हम अपनी चाय को पीने के लिए तैयार करते हैं। दोस्तों हमारी चाय बनकर एकदम रेडी है। हमारी मसाला चाय बनकर एकदम रेडी है। तो दोस्तों बताइएगा मेरी चाय कैसी बनी है। और ये मसाला चाय है दोस्तों, एक बार इसे आप ज़रूर बनाकर देखिएगा। आपका खांसी जुकाम था भी या नहीं ये आपको याद नहीं रहेगा। और इस मसाले को बनाकर इसकी चाय बनाकर पीने से कभी भी आपको खांसी जुकाम नहीं होगा। बताइएगा कमेंट करके मेरी चाय कैसी बनी। तो इसी तरीके से बनाते हैं मसाला चाय। मिलते हैं अगली रेसिपी में, तब तक के लिए बाय बाय।